हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत करता हूँ एक बार आज के एक न्यू वीडियो में। तो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो दोस्तों, पिछले 2 दिन से हमारे मौसम कुछ इस तरह का है, बहुत ही बढ़िया ठंडा मौसम बना हुआ है, बारिश वाला। तो उम्मीद करते हैं आज बारिश आएगी। दिखाते हैं आज आपको आज का मौसम। तो दोस्तों, अभी हम लोग खाद मिलाकर डालेंगे। बारिश आने से पहले नरमे की फसल के अंदर खाद मिलाकर डालेंगे। ये खाद हैं यूरिया, डीएपी और सुपर हैं। इस तीनों को मिला के और इस फसल के अंदर डालेंगे अभी।